पहाड़ ने चुपचाप रोना शुरू किया। पहले हल्की सी सिसकी, फिर पत्थरों के टूटने की किरकिराती आवाज, और उसके बाद पानी का शोर जो सिर्फ तब आता है जब कोई अपना घर छोड़ रहा हो। पहाड़ ने चुपचाप रोना शुरू किया। पहले हल्की सी सिसकी, फिर पत्थरों के टूटने की किरकिराती आवाज, और उसके बाद पानी का वो शोर जो सिर्फ तब आता है जब कोई अपना घर छोड़ रहा हो। और नदी जिसकी नसों में बर्फ का मीठा लहू बहता था, नदी जिसकी नसों में बर्फ का मीठा लहू बहता था, हर बार अपने ही किनारों से बदला लेने लगी। बहुत अच्छा। मवेशी, चूल्हे सबको अपने आंचल में समेट लिया, जैसे कोई माँ अपने बच्चों को आखिरी बार छुपा रही है। पर यह सिर्फ बादलों का गुस्सा नहीं था, यह उन हथौड़ों की गूंज थी जो पहाड़ की पसलियों में धसाई गई। यह सिर्फ बादलों का गुस्सा नहीं, यह उन हथौड़ों की गूंज थी जो पहाड़ की पसलियों में धसाई गई थी, और उन मशीनों का भी शोर था जिन्होंने नदियों की धड़कनों को बांध दिया है। वो विकास की तेज चाल थी, वो विकास की तेज चाल थी जो अपनी ही परछाई से ठोकर खा चुकी थी। अब धराली के आंगन में न अधपकी रोटियां हैं, न आधी बुनाई। अब धराली के आंगन में न अधपकी रोटियां हैं, न आधी बुनाई, बस काई लगी चुप्पी है। पगडंडी का नक्शा बह चुका है और गांव का नाम, पगडंडी का नक्शा बह चुका है और गांव का नाम सरकारी फाइलों में प्रभावित क्षेत्र बनकर रह गया है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पगडंडी का नक्शा बह चुका है और गांव का नाम सरकारी फाइलों में प्रभावित क्षेत्र बनकर रह गया है। उस शाम मैंने देखा था, सूरज ढल रहा था, पर उसके रंगों में आग नहीं, बस राख। एक पूरी सभ्यता की आखिरी गर्माहट धीरे धीरे ठंडी हो रही है। अब जो बचा है वो टूटी दीवारों के सहारे खड़े लोग हैं, जिन्हें मालूम है पहाड़ का मौसम कभी भी अपना मिजाज बदल सकता है। कल तक खेत थे, आज मलबा है, पर बीज की आदत है मिट्टी को ढूंढ लेना। कल तक खेत थे, आज मलबा है, पर बीज की आदत है मिट्टी ढूंढ लेना। कल मलबा हटेगा तो फिर से खेत बो दिए जाएंगे, क्योंकि यहाँ जिंदगी हमेशा टूटने और बनाने के बीच झूठती है। बादल फटते हैं, नदियां रास्ता बदल लेती हैं, सर्दियां हड्डियों में उतर जाती हैं, फिर भी घर यही बनते हैं, शादियां यही होती हैं, बच्चे इन्हीं पगडंडियों पर स्कूल जाते हैं। धाराली की जगह की तरह हर पहाड़ी गांव जानता है पहाड़ पर जीना मतलब मौत के पड़ोस में रहना। धराली की तरह हर पहाड़ी गांव जानता है पहाड़ पर जीना मतलब मौत के पड़ोस में रहना, और फिर भी सुबह उठकर मवेशियों को चारा डालना, पानी के घड़े भरना और आसमान को देखकर मौसम से एक और समझौता करना, क्योंकि यहाँ उम्मीदें भी पहाड़ जैसी हैं, भारी, अडिग और हर चोट के बाद फिर से खड़ी हो जाने वाली। बस फर्क इतना है, अंतिम कुछ पंक्तियां हैं, बस फर्क इतना है कि पहाड़ की दरारें समय के साथ भर जाती हैं, पर इन लोगों की आंखों में जो खालीपन उतर आता है वो मौसम बदलने से भी नहीं बनता। बस फर्क इतना है कि पहाड़ की दरारें समय के साथ भर जाती हैं, पर इन लोगों की आंखों में जो खालीपन उतर जाता है वो मौसम बदलने से भी नहीं भरता। फिर भी अगली बुआई के मौसम में वे बीज लेकर उसी मिट्टी में आ जाते हैं, मानो कह रहे हो हम अभी यही हैं।